राजेंद्र सोंडा एंड वेलकम टू माय चैनल इंग्लिश विद राजेंद्र सोंडा। इस चैनल पर आपको ढेर सारे वीडियोस मिलेंगे ग्रामर से रिलेटेड। और आज हमने एक टॉपिक लिया है सम वर्ड्स दैट वी प्रोनाउंस इनकरेक्टली। ये कुछ शब्दों की लिस्ट मैंने ली है जो बहुत सारे एग्जामिनेशंस में फोनेटिक्स में आए हैं, करेक्ट साउंड पूछा गया है फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड और जो रीड की एग्जामिनेशन होती है उसमें ये शब्द आए हैं कहीं ना कहीं। एग्जामिनेशन में इन्होंने अपने जगह बनाई है, तो मैंने उनकी लिस्ट बनाई है आपके लिए और मैं बताता हूँ इनका सही साउंड क्या होता है, जनरली हम क्या प्रोनाउंस करते हैं। शुरुआत करते हैं, चलो पहले शब्द से नज़दीक लिया उसको। जैसे पहला शब्द है PIZZA, वेरी इंटरेस्टिंग वर्ड दैट। इसको कोई पिज्ज़ा कहता है, कोई कुछ और कहता है। पिज्ज़ा जा आ साउंड फाइनली नहीं होता, अंत में किसी शब्द के अंत में आ तो होता ही नहीं, तो पिज्जे भी नहीं होता, ये होगा है पिट्स है ना। इंटरेस्टिंग पिट्स है, जो कोई नहीं बोलता इसको। जो भी है DONKY डोंकी, नॉट डंकी बट डोंकी। एंड दिस वन इज मंकी। The difference in this is donkey not donkey and this is monkey not monkey. Okay, SACHET ये एक ऐसा शब्द है जिसका साउंड में लास्ट में बताऊंगा, तब तक आप अंदाज लगाते रहिए इसका क्या हो सकता है। ओके, दिस इज विलेज नॉट विलेज बट इट इज प्रोनाउंस्ड विलेज। एंड दीज आर द वर्ड्स सिंगुलर एंड प्लूरल। तो WOMAN वूमन, एंड यदि ये सिंगुलर होगा तो वूमन हो जाएगा और प्लूरल होगा तो वीमिन नॉट वूमन बट वीमिन वी आएगा। ये तीन शब्द है DOSE DOJD DOSE, तीनों के अलग अलग साउंड होते हैं। स्टार्ट। DOSE DOJD DOES। DOSE ये जो है इसका होता है डच, यानी किस तरह से होता है, इसलिए फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन में आपको मैं बता रहा हूँ। ये होता है DOSE डउस, एंड दिस वन इज डउज। अब जब कई बार हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर हमें बोलता है कि इसकी दो खुराक को अंग्रेजी में कहते हैं डोज। अपन कहते हैं 2 डोज ले लेना, डोज नहीं होता है, दैट इज डाउस, 2 डाउस ले लेना। एंड डाउज ऊँघना, डाउज आई एम डाउजिंग, हाफ स्लीपिंग का बोलते हैं इसको। दिस इज कॉम। ये MB देखो, MB यदि अंग्रेजी के अंदर M और B एक साथ आते हैं तो वो मैं साउंड देता है, दोनों मिलके मैं, B साइलेंट हो जाता है इसमें। ये हो गया कोम। ये देखिए इंटरेस्टिंग है, ये कई एग्जामिनेशंस में पूछा गया है इसको। टूम, मकबरा होता है, टूम एंड वूम। एंड दिस वन इज द वेरी पॉपुलर, कोई इसको वाउल बोलता है, कोई कुछ और होता है, वाउ एंड अल, वाउअल। कॉन्सोनेंट नहीं, कॉन्सोनेंट। एंड ZIBRA, इसको भी गलत बोलते हैं, जबकि आ तो फाइनली होगा ही नहीं। जीब रे बोला नहीं जाता, जीब। एंड बेयर, इसको बियर बोलते हैं, बेयर होता है। ये QUESTEIN, इसको कोई क्वेश्चन बोलता है, कोई क्वेश्चन बोलता है। जब भी होता है इसको आप 2 टुकड़ों में से देखिए, क्वेश्चन एंड इट इज स्टूडेंट। अपन बोलते हैं स्टूडेंट, डेंट नहीं, डंट, स्टूडेंट। एंड दिस वन इज गार्डियन। जबकि अपने इंडियन ट्रेडिशनली कल्चर में इसको बोलते हैं गार्जन, दैट इज नॉट राइट, गार्डियन। इसके 2 साउंड होते हैं, OFTN, औ फन, औ टन, दोनों सही हैं।
अब कोई अगर आप ऐसे बोलते हैं आउटर्न, तो आप इसको गलत साबित नहीं कर सकते। दिस नाउन प्रोनाउन, ये इसमें देखिए दो या दो से ज़्यादा ऐसे आपको स्पेलिंग मिलेंगी। इसमें एक जैसी स्पेलिंग होंगी, वर्ड अलग होंगे नाउन प्रोनाउन में। तो ये है प्रेजेंट और प्रेजेंट। ये प्रेजेंट और ये प्रेजेंट। यूज एंड यूज जे जे से जे। तो वजह क्या हो, जब दो स्पेलिंग एक जैसी होंगी, नाउन और प्रोनाउन एडजेक्टिव, तो जब वर्ब होगी, सॉरी नाउन वर्ब और एडजेक्टिव, तो जब वर्ब होगी वहाँ जे बोला जाएगा, बाकी में से बोला जाएगा। जैसे इसमें देखिए यूज और इसमें आएगा यूज, यानी वर्ब वाला ही बोला। इसमें पुलिस, इसको पुलिस पॉलिस बोलते हैं। ये भी इंटरेस्टिंग है। ये होगा अगर आइसोलेटेड सिर्फ NEWS है तो जे आएगा यहाँ पे, जे। और अगर ये न्यूज़ पेपर, आर नहीं बोला जाएगा। नेव्यू या नेफ्यू दोनों सही होते हैं, नेव्यू एंड नेफ्यू, TORTOISE। यहाँ आर नहीं बोला जाएगा क्योंकि टस, क्योंकि आर के बाद में कॉन्सोनेंट है। ये देखिए LENS बहुत ही पॉपुलर शब्द है, जिसको लेंस बोलते हैं किताब में, टीचर पढ़ाते हैं इसमें स्टूडेंट सारे लोग, लेकिन ये होता है लेंज। जूअल, JEWEL, जूअल। और इसको ज्वेलरी नहीं, COUP, कू। ये तख्ता पलटना होता है, तख्ता पलट। CLERK, क्लार्क, नॉट क्लार्क। बुफे और बफेट दोनों एक जैसे होते हैं। गाउस्ट, अपन इसको बोलते हैं घोस्ट। देयर इज नो घे साउंड इन इंग्लिश, गाउस्ट। आउ डिप्थोंग आएगा यहाँ पे। ये